नेचुरल रेमेडीज़ चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे सर्दी, खांसी, जुकाम के लिए बिल्कुल घरेलू नुस्खे, वो नुस्खे जिनके इंग्रेडिएंट्स आपको अपने किचन में ही मिल जाएंगे। होता क्या है कि जैसे ही मौसम में बदलाव होता है, तुरंत इन्फेक्शन हो जाता है, सर्दी हो जाती है, जुकाम, नाक बहने लगती है, खांसी आने लगती है। सर्दियां शुरू होती हैं तब, सर्दियां जाने लगती हैं तब। मौसम में जैसे ही कोई परिवर्तन होता है तो पहला इसका असर जो है वो हमारे शरीर पर पड़ता है और हम सर्दी, खांसी, जुकाम की बीमारियों से ग्रसित हो जाते हैं। ध्यान रखें कि सर्दी जुकाम होने पर आप तुरंत एंटीबायोटिक लेना शुरू कर देते हैं, जबकि एंटीबायोटिक हमारे शरीर के लिए बहुत ही नुकसानदेह होती है। इम्यून सिस्टम को कमज़ोर करती है, लीवर को डैमेज करती है। तो इसलिए हम आपके लिए कुछ ऐसे घरेलू आसान से नुस्खे इस वीडियो में लाए हैं जिनका प्रयोग करके आप सर्दी, खांसी, जुकाम इन समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं और साथ ही साथ आपका इम्यून सिस्टम भी मेंटेन रहेगा, आपके शरीर को किसी तरह की कोई नुकसान नहीं होगा, आप स्वस्थ रहेंगे। और इनके लिए बहुत ही आसान चीज़ें हैं, आपके किचन में मिल जाएंगी। आप घरेलू यूज में हमेशा इसको प्रयोग करते हैं। तो चलिए बात कर लेते हैं पहले सर्दी जुकाम की, और उसके बाद फिर हम आपको बताएंगे खांसी के लिए कुछ बहुत ही आसान से उपाय जिससे खांसी बिल्कुल गायब हो जाएगी। तो ये काढ़ा या कफ सिरप आप कैसे तैयार करेंगे ये आप ध्यान से समझ लें। एक पैन में 4 कप पानी डालिए और उसको गैस पर, बर्नर पर खौलने के लिए रख दीजिए। 4-5 लौंग लेकर के और लौंग को कुचल कर उसमें डाल दीजिए। लौंग की तासीर गर्म होती है, सर्दी में फ़ायदेमंद होती है। 2 इलायची, इलायची भी जो है सर्दी जुकाम में बहुत फ़ायदेमंद होती है। 2 इलायची को मसल करके उसमें डाल दीजिए। इसके बाद तुलसी के 4-5 पत्ते धो करके उसमें डालिए। दालचीनी का पाउडर 1/4 चम्मच उसमें डाल दीजिए। अदरक लेकर के उसको कद्दूकस कर लीजिए और उसमें आधा चम्मच अजवाइन डालिए। अजवाइन जो है ये गले की खराश के लिए बहुत फ़ायदेमंद होती है। इसके बाद इसमें 1/4 चम्मच हल्दी पाउडर डाल दीजिए और काली मिर्च के 7-8 दाने ले करके उसे भी कुचल करके इसमें डाल दीजिए। ये सारी सामग्री जो है आप उस पैन में डाल दीजिए और पानी को खौलने दीजिए। 10 मिनट तक इसको आप पकाइए और इसके बाद इसमें गुड़ का एक टुकड़ा वो डाल दीजिए। उससे गुड़ भी गर्म होता है और सबसे अच्छी बात यह है कि गुड़ डालने से इस काढ़े में मिठास आ जाएगी और बच्चे बड़े आराम से, बड़े शौक़ से इसको पी लेंगे। इसके बाद इसे आप 10 मिनट तक पकाने के बाद जब पानी आधा रह जाए, आप इसको नीचे उतार लीजिए और इसको छान लीजिए। छानने के बाद ठंडा कर लीजिए और दिन में 2-3 बार, ये जैसे एक आयुर्वेदिक सिरप होता है, बिल्कुल कफ सिरप जैसा लगेगा। टेस्ट भी इसका बहुत अच्छा होगा और आपको गुनगुना पीना है। अगर आप इसका टेस्ट बढ़ाना चाहते हैं तो लास्ट में आप थोड़ा सा काला नमक 1/4 चम्मच इसमें ऐड कर लीजिए।
ये आप 3 दिन तक यूज़ कीजिए। सर्दी जुकाम कैसी भी हो बिल्कुल जड़ से गायब हो जाएगी। सर्दियों में अक्सर छोटे बच्चे खांसी से परेशान हो जाते हैं। बहुत आसान सा घरेलू नुस्खा है, आपको कफ सिरप खरीदने की ज़रूरत नहीं है, घर में ही आप बना सकते हैं और बहुत सिंपल है। एक अदरक लीजिए, उसको छील लीजिए। अदरक को छील करके साफ करके धुल लीजिए और धोने के बाद उसको कद्दूकस कर लीजिए। अदरक कद्दूकस करने के बाद एक सूती कपड़े में उसको रख करके और दबा करके उसका रस निकाल लीजिए। लगभग 2 चम्मच रस निकालिए और उसमें 2 चम्मच शहद मिला दीजिए। बच्चों के लिए कफ सिरप तैयार हो गया। कुछ भी नहीं करना है, बच्चों को थोड़ा सा ये कफ सिरप हाथ हल्के से चटा देना है। आप 3-4 बार ऐसा करिएगा, बिल्कुल खांसी गायब हो जाएगी। कफ सिरप की कोई ज़रूरत नहीं रह जाएगी। कफ सिरप आपको नहीं लेना है, आप घर में ही तैयार कर लीजिए। अदरक का रस और शहद 1-1 चम्मच मिलाइए और उसको बच्चे को चटा दीजिए। देखिए सर्दी जुकाम एकदम गायब हो जाएगा। अगर आप खांसी से परेशान हैं तो उसके लिए बहुत सी आसान नुस्खा है कफ सिरप बनाने का। 4 कप पानी पैन में लेकर खौलने के लिए रख दीजिए। उसमें अदरक के 2-3 टुकड़े कद्दूकस करके डाल दीजिए। 1 चम्मच दालचीनी का पाउडर उसमें डाल दीजिए। 7-8 लौंग कुचल करके और 8-10 दाने काली मिर्च के ये उसमें डाल दीजिए और थोड़ा सा गुड़, लगभग 100 ग्राम, 100 ग्राम नहीं बल्कि 50 ग्राम ही डालिए, बहुत ज़्यादा मीठा भी नहीं होना चाहिए। ये आप इसको खौलाइए और जब ये आधा रह जाए तो इसे छान करके रख लीजिए। आपका कफ सिरप बिल्कुल तैयार हो गया। अगर आपको अचानक से बहुत तेज़ खांसी आने लगे तो उसके लिए बहुत सिंपल सा एक नुस्खा है। लगभग 50 ग्राम अजवाइन ले करके उसको हल्का सा भून लीजिए। उसके बाद उसे कूट लीजिए और पाउडर बना लीजिए। आधा चम्मच अजवाइन पाउडर को 1 चम्मच शहद में मिला करके और इसको आप पी जाइए। 2-3 बार आपको दिन भर में लेना है, खांसी बिल्कुल गायब हो जाएगी। और इसके अलावा कुछ 2-3 बातें आपको ध्यान में रखनी है। एक तो ये है कि मुलेठी ले करके आप उसको चूसते रहिए। थोड़ा सा टुकड़ा मुंह में डाल लीजिए और चूसते रहिए। खांसी सर्दी की प्रॉब्लम आपको नहीं होगी। अदरक और शहद ये ऐसी चीज़ें हैं कि आपको खांसी की समस्या, सर्दी की समस्या, खासकर छोटे बच्चों को सर्दी और खांसी की समस्या ज़्यादा होती है, तो उनके लिए अदरक और शहद ये बहुत ही अच्छी चीज़ें हैं। इसका आप प्रयोग करते रहिए। अदरक का रस निकाल लीजिए और शहद मिला करके उसको बच्चों को चटाते रहिए। सर्दी जुकाम की समस्या आपकी बिल्कुल समाप्त हो जाएगी। तो ये मैंने आपको कुछ आसान से घरेलू नुस्खे बताए हैं, इसका आप प्रयोग करें। निश्चित रूप से आपको बहुत बड़ा लाभ मिलने वाला है। आप एंटीबायोटिक्स का यूज़ ना करें। तो आप इन घरेलू नुस्खों का प्रयोग करें। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा अपने सभी साथियों को, फ्रेंड्स को, सबको शेयर ज़रूर कर दीजिएगा ताकि सभी को इसकी जानकारी हो जाए। एक बार फिर से सभी को नमस्कार।